अरे दोस्तों, डूंगरपुर में चावल का आटा बहुत महंगा हो चुका है और मैं फटाफट से बना लेता हूँ अपने घर पे आटा। अभी चश्मिश को खबर भेजनी पड़ेगी, दारू पार्टी करने के लिए जाना है। अभी ये कौन सा रॉकेट आया, लगता है दारू पार्टी करने के लिए बुलाया। मेरी पत्नी यहाँ पे पता नहीं क्या कर रही है, मैं फटाफट से भाग जाता हूँ। चश्मिश के बच्चे, तू कहाँ पे जाएगा मुझको बता अच्छे से। तू मेरे को क्या बताएगा, मुझे सब पता है। तू दारू पार्टी करने के लिए जा रहा था। मैं तो तुझे दारू पार्टी बिल्कुल भी नहीं करने दूंगी। अगर तुझे दारू पार्टी करना है तो तेरे को इस लकड़ी को बिना पानी को टच के बाहर निकालना है, समझ गया होगा तू तो पूरा अच्छे से। अच्छा ऐसी बात है क्या, ऐसा बोलना मेरे को। ये तो मेरे भाई हाथ का खेल है, बहुत ज्यादा मजा आ गया मेरे को तो। ये ले तेरी, अब मैं दारू पार्टी करने के लिए जाऊंगा।